क्या कर रही हो? मेरी किताब नहीं मिल रही। इस बैग में कोई किताब नहीं है। मैंने सब जगह देख लिया, वहां कहीं नहीं है। मैंने कहा ना, इस बैग में कोई किताब नहीं है। अभी हिलाना नहीं, गीली हो रही। छोड़ दो ना बस, ठीक है। ओफो मशाल, इसमें इतना अपसेट होने वाली क्या बात है, दूसरी खरीद लो। इसमें बहुत अच्छी शॉर्ट स्टोरीज है, मुझे नाम बता देना, मैं ला दूंगी। नहीं भाई, ये बात नहीं है। मुझे खुल पे बहुत गुस्सा आता है, पुरानी चीजों की चील की तरह मंडलाती रहती है, लगता है करीब जाओगे तो झपट्टा मारेंगे। पुराने लोग पुरानी चीजों के बारे में पजेसिव होते हैं। तुम एक बार हिम्मत करके गुल को बताओ, ये तुम्हारा घर है, तुम मालिक हो। नहीं कर सकती ना मैं ऐसे, वो मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। तुम्हारी अम्मी का इतना सा नहीं है, कहाँ होती हैं आजकल? पता नहीं, उनका फोन आया था, वेनिस में थी। अच्छा चलो उठो, इजाजत जा कर आऊंगी, ऑफिस चलो। क्या है, क्यों बुलाया है इजाज भाई? ये तुम्हें इजाज ही बताएंगे, चलो उठो। उठो क्या? मुझे प्ले लिखने में 10 दिन तो लगेंगे। तुम्हारे पास सिर्फ 3 दिन है। 3 दिन? नहीं नहीं इजाज़ भाई, मैं 3 दिन में कोई स्क्रिप्ट नहीं लिख सकती। देखो अगर तुमने नहीं लिखा ना तो मेरा बहुत लॉस हो जाएगा। कोशिश तो करके देखो। मैं इतनी बौखलाहट में कुछ नहीं लिख सकती, मुझे तो समझ में भी नहीं आता कुछ, सब्जेक्ट भी समझ में नहीं आएगा। अच्छा हाँ, इस दफा मुझे मर्डर स्टोरी चाहिए। मर्डर स्टोरी? मैं मर्डर स्टोरी? घर जाओ, दो अच्छी मर्डर मूवीज देखो, स्टोरी खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। मैं तुम्हें चाय पिलवा दूँ। हाँ चाय भिजवा देना। गुल, वो बैग कहाँ चला गया? फेंक दिया, बेकार से कागजात भरे हुए थे बैग के अंदर, बिला वजह अलमारी पे रखा हुआ, गंद लग रहा था। आज से नईम के यहाँ ढोलकी शुरू हो रही है, चलोगी? नहीं मैं नहीं जाऊंगी, मुझे स्क्रिप्ट लिखना है। मैं वलीमे तक वहीं रुकूंगी। हाँ आप रुक जाइएगा। तुम अकेली रह लोगी? हाँ रह लूंगी, आप फोन करती रहिएगा ना। Thank you.
شام سبا کا بنگلہ اظہر آنکھیں بند کیے کرسی میں بیٹھا ہے کپ میں چینی سٹر کرنے کی آواز آ رہی ہے اظہر کے ہونٹوں پر ایک پرسکون سی مسکراہٹ آ جاتی ہے سبا لو چائے پی لو تم نے آج پورے 23 دن کے بعد چائے بنائی ہے مجبوری تھی میں چھٹی پہ گئی ہوئی ہوں اللہ کرے وہ کبھی واپس نہ آئے کیوں اس سے کیا ہوگا کم از کم تو مجھے روزانہ چائے تو پلاؤ گی نا وہ بھی ایسے ہی چائے بناتی ہے میں نے اسی سے سیکھی ہاتھوں کی لذت زیادہ اہم ہوتی ہے تمہارے ہاتھوں سے زہر بھی پی سکتا ہوں تمہیں کیا لگتا ہے تمہاری اس طرح کی باتوں سے میری زندگی میں کوئی تبدیلی آ جائے گی جب شادی کو 10 سال گزر جاتے ہیں تو ایسا ہی لگنے لگتا ہے زندگی لگے بندے راستے پہ چل پڑتی ہے میں عاجز آ گئی ہوں اس لگے بندے راستے اور تمہاری لفاظی سے تمہارا کوئی لفظ مجھے نیا نہیں لگتا کوئی ایکسپریشن انوکھا نہیں لگتا جو تم اپنی کہانیوں میں لکھتے ہو وہی تم مجھ سے کہہ دیتے ہو میرے میں اور تمہارے ریڈرز میں کوئی فرق تو نہیں رہا تمہارا کوئی جذبہ کوئی احساس صرف میرے لیے تو نہیں ہے میرے تمام جذبات تمام احساسات جس زمین سے پھوٹتے ہیں وہ تم ہو تو پھر سمجھو کہ یہ زمین بنجر ہو گئی ہے اب اس سے کچھ نہیں پھوٹے گا جب تم ایسی باتیں کرتی ہو تو مجھے اپنے پہ شک ہونے لگتا ہے I can't help it. میں جھوٹ نہیں بول سکتی ہوں اور نہ ہی کچھ چھپا سکتی ہوں آج رات نیازی صاحب کے یہاں ڈنر ہے میں سالوں جا رہی ہوں کب واپس آؤ گی تیار ہے نا 2 گھنٹوں تک آ جاؤں گی دیکھو مشن لکھتے ہوئے ایسا ہوتا ہے اچھے رائٹرز جب بھی لکھتے ہیں نا تو کہانی میں انوالو ہو جاتے ہیں وہ سب کچھ فیل کرنے لگتے ہیں جب بھی تو ان کی کہانیاں اتنی سچی لگنے لگتی ہیں نہیں نہیں میں نہیں علی میں یہ کہانی نہیں لکھ سکتی میں کل ہی میں منیرہ کو فون کر کے کہہ دوں گی کہ یہ مجھ سے نہیں لکھی جا رہی تم ہرگز ایسا نہیں کرو بھائی دیکھو نا تمہارا ایکچولی پروفیشن ہے اور اگر تم اپنی کہانی سے ڈرنے لگو گی تو پھر پاگل ہو جاؤ گی پاگل تو ہو رہی ہوں میں وہ مجھے تم کوئی پاگل پاگل نہیں ہو رہی ہو اچھا ایک کام کرو اگر تمہیں ڈر لگ رہا ہے نا تو تم گل کو واپس بلا لو نہیں نہیں علی میں یہ نہیں چاہتی ہوں اس کا مطلب ہے تم لکھنا چاہتی ہو پتہ نہیں میں نے ابھی تک جو لکھا ہے مجھے پتہ ہی نہیں میں نے کیا لکھا ہے اچھا ایک کام کرو تمہارے ذہن میں جو کچھ آ رہا ہے نا تم لکھ دو بعد میں ہم دونوں بیٹھ کے اسکرپٹ ایڈٹ کر لیں گے نہیں کیا ہوا مشل کچھ نہیں
कुछ नहीं, कुछ नहीं। तुम्हारे थीसिस का क्या हुआ? थीसिस? मैं भी पागल हो जाऊंगा शायद थीसिस के खत्म होने तक। अरे काम करेंगे हम दोनों, मिलके पागलों की यूनियन बनाएंगे, ठीक है? वैसे मुझे तुमने डरा ही दिया था, पता है? क्यों? पहली मरतबा तुमने फोन करके मुझे इस तरह बुलाया है, डरूंगा नहीं मैं। अजहर टीवी के सामने छोटी टेबल पर पांव रखे चैनल्स बदल रहा है। वो आम शलवार कमीज पहने हुए है। सब अपने बाल ब्लो ड्राई करवा के दाखिल होती है। तुम तैयार नहीं हो? नहीं, मेरा दिल नहीं चाह रहा। अब मैं तुम्हें चलने के लिए मनाऊं? नहीं नहीं, तुम हो ओके। मुस्तफा आ रहा है वो। तो इसलिए तुम्हारा दिल नहीं चाह रहा? शायद तुम्हें हकीकत का एहसास होना शुरू हो गया, मगर तुम्हें कभी इतनी हिम्मत नहीं आएगी कि तुम मुझे कन्फ्रंट कर सको, मेरी तरफ देखकर मुझे सवाल कर सको। तुम्हारी बुजदिली से नफरत है मुझे। तुमको मुझसे नफरत ही सही, मेरी खामोशी मेरी बुजदिली ही सही, मगर मैं इस इश्क और इस जुनून का क्या करूं जो तुम्हारी रसवाई से डरता है, जो तुम्हें कैद भी नहीं करना चाहता और तुम्हारी आजादी से भी खौफजदा है। तुम समझती हो तुम्हारी आंखों में लिखे हुए सवाल मैं नहीं पढ़ सकता? तुम्हारी आंखें तो आने वाले भक्तों की पेशगोई हैं, जिनमें अपना अंजाम तो मुझे साफ लिखा हुआ नजर आ रहा है, मगर मुझे कहीं सकीना का नाम नजर नहीं आता। क्या तुम अपनी बेटी को हॉस्टल में डालकर बिल्कुल भूल गई हो, या तुम उससे भी इतनी नफरत करती हो जितनी मुझसे? क्योंकि वो हम दोनों की मोहब्बत की यादगार है। तो फिर सुन लो सबा, मैं उस जंजीर को तुम्हारे पैरों में उस वक्त तक बांधे रखूंगा जब तक मेरी सांसों की जंजीर नहीं टूटती, क्योंकि मुझे अपनी बेटी से प्यार है, बेहद प्यार। आंसू शिकस्त का इकरार होते हैं। Marshall, this is excellent. Thank you. कब तक पूरा कर लोगी? मुझसे आगे नहीं लिखा जाएगा। इस स्क्रिप्ट के साथ ये ज्यादती होगी। शायद अगर कोई और कहानी होती तो मैं तुम्हें इंसिस्ट ना करती। मैं बहुत डर गई हूँ। क्यों? पता नहीं, तुम्हें ये सब फैमिलियर नहीं लगता? हाँ फैमिलियर लगता है, मगर मैं कुछ समझ नहीं पा रही। इसीलिए मशाल मैं चाहती हूँ तुम हर सूरत में इसको पूरा करो। इसके आगे क्या लिखूं? कुछ समझ में नहीं आ रहा। समझ में नहीं आ रहा या तुम लिखना नहीं चाह रही हो? दोनों। मशाल लड़ो खुद से, लड़ो और लिखो। तुम देखना ये तुम्हारा सबसे अच्छा स्क्रिप्ट होगा।
हैप्पी बर्थडे। मैं समझी आप भूल गए। ऐसा कभी हो सकता है? नहीं ऐसा कभी होगा। आपको पता है मेरी वेकेशंस भी आ रही हैं। मुझे पता है, बस बेटा कुछ ही दिनों में आप हमारे घर पे होंगे। पापा मम्मी कहाँ हैं? बेटा मम्मी घर पे तैयारियां कर रही हैं, तुम्हारा कमरा सजा रही हैं और तुम्हारे लिए नए नए खिलौने जमा कर रही हैं। पापा आपने मेरी वाली स्टोरी लिखी? वो जब तुम घर आओगी ना छुट्टियों पे तब लिखेंगे। तुमने कितनी स्टोरियां लिखी? चार। गुड, चलो तुम्हारे फ्रेंड्स और सिस्टर टेरेसा तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। किस लिए? पापा। चलो जी, तो तुम अभी तक तैयार ही नहीं होगी। क्यों तैयार, तुम कब से बैठी हो? तुम अब आयो तो तुम स्कूल में जाओगी नेम की मेहंदी पे? क्यों, क्या खराबी है इसमें? खुदा के वास्ते मशल, कभी तो तुम सबूत दे दो कि तुम कलर ब्लाइंड नहीं हो। उफ उफ भाई अली, अब तुम मुझे कंफ्यूज मत करो। मैं ये ठीक तो है, ये तो मेहंदी का रंग है और इसमें ये भी लगा हुआ है, क्या बुराई है? नहीं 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 नहीं, बुरा नहीं है, बुरा बिल्कुल नहीं है। मगर मेरा जहां तक ख्याल है, इस तरह के कपड़े या तो लोग पुरसे में पहन के जाते हैं या फिर ताजियत पे। तो फिर ठीक है, बस मैं नहीं जाती कहीं मेहंदी वेंदी में, और मुझे वैसे भी कोई इंटरेस्ट नहीं है उसकी मेहंदी में। मैं तो सिर्फ गुल की वजह से जा रही थी, वो कहती रहती है रिश्तेदारों से कट गई पतंग। क्या तुम्हें रंगों से डर लगता है क्या? नहीं। पता बात क्या है, तुम लोगों से डरती हो, तुम समझती हो कि लोगों के पास सिवाय तुम्हें डिस्कस करने के और कोई काम नहीं है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, ना तो लोगों के पास इतनी फुर्सत है और ना ही इतनी परवाह कि वो ये सोचें कि मशल ने बंद क्या पहन रखा है और क्यों पहन रखा है। तो फिर तुम मेरे इन कपड़ों पे क्यों इतराज है? इसलिए कि तुम मेरी बचपन की दोस्त हो और मैं तुम्हें जिंदगी के रंगों में लिपटा हुआ देखना चाहता हूँ। चलो कहाँ? मेहंदी पे और कहाँ? ओफो नहीं भाई, बस अब नहीं जा रही ना, बस छोड़। क्यों? अच्छा अच्छा, मेरी बात बुरी लगी क्या तुम्हें? नहीं। तो फिर मैं सोची हूँ, मैं थोड़ा और लिख लूंगी ना। अच्छा लिखा कितना है तुमने? आधा हो क्या? मुझे पढ़ाओ तो सही। कितना? नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगी तुम्हें। क्यों भाई? नहीं मैं तुम्हें नहीं पढ़ाऊंगी। ये क्या बात हुई? कोई भी बात हुई, बस तुम्हें नहीं पढ़ाऊंगी। देखो सोच लो। हाँ मैंने सोच लिया। सबा का बंगला, शाम का वक्त। अजहर और सबा डाइनिंग टेबल पर आमने सामने बैठे हैं। सबा, तुम कहाँ थे दो दिनों से? सकीना से मिलने गया था, कल बर्थडे थी उसकी। तुम शायद भूल गए थे कि वो मेरी बेटी भी है। मैं तो नहीं भूला सबा, तुम भूल गई हो सारे रिश्तों को। एक तो मैं तुम्हारे इस मेलोड्रामेटिक बिहेवियर से आजू हो गई हूँ। मेरे साथ आम आदमी की तरह नहीं बात कर सकते? नहीं कर सकता क्योंकि मैं आम आदमी नहीं हूँ। तुम खुद को समझने क्या लगे हो? मुझे याद कराना पड़ेगा कि तुम क्या थे। देखो मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि मैं क्या था और अब क्या हूँ। अम्मी की फैक्ट्री में एक अकाउंटेंट, जिसे महज एक कुर्बानी के दुम्बे की तरह इस्तेमाल किया गया। मगर मुझे खुशी है कि मेरी कुर्बानी रायगा नहीं गई। हाँ तुम नहीं खुश होगे तो कौन होगा? तुम्हें तो फैक्ट्री मिल गई। मैं आज भी चाहूँ ना तो ये फैक्ट्री छोड़ सकता हूँ और तुम्हें आजाद कर सकता हूँ। और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं जिन हालात में रह रहा हूं उनसे बेहतर हालात में रह सकता हूं। लेकिन मैं तो सोच क्या रहे हो? जस्ट डू इट। लेकिन मैं ऐसा हरगिज नहीं कर सकता। एक तो इसलिए कि सकीना को तुम्हारी बहुत जरूरत है, और दूसरा यह कि मुस्तफा जैसे आदमी के हक में मैं दस्तबरदार कभी नहीं होऊंगा। मैं इस पर मौत को तरजीह देता हूं। तो फिर मजबूरन मुझे कोर्ट से मदद लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो फिर मुझे भी कोर्ट में बतानी पड़ेगी तुम्हारी फितरत। मुझे उन्हें बताना पड़ेगा कि तुम्हारा पहला आशिक किस तरह तुम्हें धुतकार कर भाग गया था, और तुम्हारी अम्मी ने मेरे साथ तुम्हारी शादी क्यों करवाई थी।
پھر مصطفیٰ کا نام بھی لینا پڑے گا مجھے, کچھ تصویریں بھی دکھانی پڑیں گی. سر تم اتنے گھٹیا بن سکتے ہو؟ گھٹیا تو مجھے بننا پڑے گا کیونکہ مجھے اب بھی تم سے بہت محبت ہے. محبت میں تو سب کچھ جائز ہوتا ہے, ہے نا؟ کل سکینہ آ رہی ہے, مجھے تم سے پوری امید ہے کہ تم کوئی الٹی سیدھی حرکت نہیں کرو گی, عقل مندی کا ثبوت دو گی. میں ہر صورت میں اس سے الگ ہو جاؤں گی, اس کی کسی قسم کی بلیک میلنگ مجھے نہیں روک سکتی. کاش اسی طرح ماضی کے سیاہ لمحوں پر بھی وائٹو پھیرا جا سکتا. سچ لکھنے سے اتنا ڈرتی ہو تو وہ سچ کیسے لکھو گی جسے تمہارے علاوہ کوئی نہیں جانتا؟ مشل, کیا تم واقعی یہ سب لکھنا چاہتی ہو؟ مشل اگر تم کمفرٹیبل نہیں ہو تو رہنے دو, میں اجازت سے کہہ کے کوئی پرانا پلے ریپیٹ کروا دوں گی. میں سے پورا لکھنا چاہتی. تمہیں پتا ہے تم کیا لکھ رہی ہو؟ ہاں کل رات ہی کو تو پتا چلا ہے. تمہیں انجام کا پتا ہے؟ کس کے؟ میرے پلے کے. تم اپنے انجام کی تو فکر مت کرو کیونکہ میں اور علی تمہیں دکھ یا تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے. میں پلے کے کلائمیکس کی بات کر رہی ہوں. میں ساری عمر اس سوچ سے لڑتی آئی ہوں. میں نے اپنے بچپن کے اس دور کو کبھی اپنے ذہن میں بھی نہیں دہرایا. میں بھول گئی ہوں لیکن میں یاد کروں گی. میں ایک ایک لمحہ یاد کروں گی. مشل, کیا تم آج بھی مجھ سے شیئر نہیں کرو گی؟ کروں گی, ایک دن اور رک جاؤ بس, پھر تمہیں پوری دنیا کے ساتھ شیئر کروں گی. مجھے خوشی ہو رہی ہے تمہاری ہمت دیکھ کے. تم اسے ہمت کہتی ہو؟ میری تو روح تک اندر سے کانپ رہی ہے. مجھے اندازہ ہے, یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے بغیر انستیزیا کے سرجری کی جا رہی ہو. مشل, میں ہمیشہ تم سے کچھ پوچھنا چاہتی تھی, بہت سارے سوال تھے میرے ذہن میں, مگر تمہاری خاموشی دیکھ کر میری ہمت نہیں ہوتی تھی. مجھے یقین ہے اگر تم کھل کر اس بارے میں بات کرو گی تو خود کو بہت بہتر محسوس کرو گی. ہوپ سو, آئی ریلی ہوپ سو.
तुम ज़हनी मरीज़ हो अज़र, यू शुड सी अ साइकियाट्रिस्ट। तुम मुझे ज़हनी मरीज़ बनाने पे तुली भी हो, तुम आखिर चाह क्या रही हो? मुझे तुमसे डर लगने लगा। तुम किसी भी वक्त कुछ भी कर सकते हो। मैं कुछ भी कर सकता हूँ, ये दुरुस्त है, मगर ये भी हकीकत है कि मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मुझे अपनी फिक्र नहीं, तुम्हारी ही फिक्र है। मेरी? हाँ, कहीं तुम खुद को नुकसान ना पहुंचाओ। वाकई तुम्हें मेरी फिक्र होती है? अगर तुम डिप्रेशन का शिकार हो, प्लीज एक दफा किसी साइकाइट्रिस्ट से मिल लो। ये है आपके अब्बा की फाइल। अव्वल तो हमारे पास इतने पुराने रिकॉर्ड मिलते नहीं, अगर मिलते भी हैं तो हम किसी से डिस्कस नहीं करते। जी डॉक्टर साहब, ये मुझे समझ में नहीं आएगा, आप मुझे वैसे ही बता दीजिए। आप जानना क्या चाहती हैं? यही कि क्या वो इतने डिप्रेस थे कि थे? जी उन्होंने खुदकुशी कर ली थी ना। आई डोंट बिलीव इट। क्यों? ना ही वो डिप्रेस थे, ना ही इतने कमजोर आदमी थे। सबा का बंगला, अजहर की स्टडी। अजहर बैठा लिख रहा है, सबा दाखिल होती है और बहुत प्यार से मुस्कुराती हुई अजहर की तरफ देखती है। तुम लिखते हुए कितने मासूम लगते हो। तुम लिखते हुए कितने मासूम लगते हो। जब तुम मुस्कुराती हो तो मेरी उम्र पड़ती है। तो क्या मुस्कुराना छोड़ दूं? नहीं, तुम सिर्फ इतना कह दो कि मेरे से ज्यादा कोई और अहम है, मैं वैसे ही मर जाऊंगा। अजर, मुस्तफा मेरा दोस्त है और हम एक दूसरे के लिए बहुत अहम है। मैंने कोई शिकायत तो नहीं की, शायद इसीलिए मुझे तुम पे रहम आ गया। तुम लिखो, मैं चाय लाती हूँ। नहीं हो रहा, उसको देखकर झुरझुरी आने लगती है मुझको। बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया मैं खुद को। दिल चाहता है कि सारी ताकत के साथ भागना शुरू कर दूं। मुस्तफा, सुन रहे हो? क्या लिख रही हो? मैंने पूछा क्या लिख रही हो, तो तुमने फैसला कर लिया कि दुनिया को बता दोगी अपने बाप की हकीकत। सबको बता दोगी कि वो लफ्जों से खेलने वाला, दुनिया को ख्वाब दिखाने वाला कितना खोखला आदमी था। मैं सबको बताऊंगी कि मेरी माँ के अंदर कनात नाम की कोई चीज नहीं थी, उसे मोहब्बत की कोई कदर भी नहीं थी और उसे इंसान की कोई पहचान भी नहीं थी। अपने बाप की जुबान बोल रही हो,
मैं सबको ये भी बताऊंगी कि मेरे पापा ने खुदकुशी नहीं की थी। तो फिर तुम्हें ने कहा था ना कि सिर्फ मैं हकीकत जानती हूं। उस दिन मैं वहां थी। हेलो डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। दो दिनों से उन्होंने कोई बात नहीं की और अब इस वक्त अपने कमरे में लॉक्ड है। जी डॉक्टर साहब ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ। थैंक यू। लिखो लिखो, सबको बताओ ना आगे क्या हुआ था। तुमने उन्हें मार डाला और तुमने सबसे कहा कि उन्होंने खुदकुशी की है। He was a depressed man. और उसमें शुरू से खुदकुशी की टेंडेंसी थी। ये तो तुम मुझे सारी जिंदगी बताती रही और मैंने इसे मान भी लिया था। अब क्या हो गया? वही जो नहीं होना चाहिए था। मैं बिल्कुल अकेली रह गई थी। वो झूठा रिश्ता जो तुमसे था वो भी टूट गया। शायद तुम्हारी किस्मत में यही लिखा था। नहीं, मैं सब कुछ बदल दूंगी। कुछ नहीं बदल सकती मशल, जो होना था वो हो चुका है। मैं अपने लफ्जों से तुम्हारा अंजाम बदल दूंगी। तुम अपने बाप को जिंदा नहीं कर सकती। तुम तो मर सकती हो। तुम मुझे मारोगी? हाँ, मैं तुम्हें मार दूंगी। मशल, मैं तुम्हारी माँ हूं। मुझे तुम्हारे बाप से नफरत सही, लेकिन मुझे तुमसे मोहब्बत रही है, तब भी और आज भी। झूठ बोल रही हो तुम, झूठ। इसीलिए तुम मुझे गुल के हवाले करके मुस्तफा के साथ चली गई थी। गुल तुम्हारी फूफी है? नहीं है वो मेरी फूफी, वो मुस्तफा की बहन है। उससे मेरा कोई रिश्ता नहीं था। मैं तुम्हारे रास्ते में रुकावट थी, इसलिए तुम मुझे अपनी कन्वीनियंस के लिए गैर औरत के हवाले करके चली गई। खुद निकल गई आराम से। इसके बावजूद मैंने तुम्हारा ख्याल रखा। मेरी हर खुशी में तुम मेरे साथ थी। बचपन के हर कदम पे मुझे तुम्हारी जरूरत थी, लेकिन तुम नहीं थी। तुम नहीं थी। तुम मेरे बाप ही की नहीं, मेरे हाल और मुस्तकबिल की भी कातिल हो। तुम्हें इसकी सजा जरूर मिलनी चाहिए। तुम अपनी मां को सजा दोगी? सबा चाय की प्याली उठाकर सर के कमरे की तरफ बढ़ती है। I'm so sorry, Mashal. हाथ मत लगाओ मुझे, नफरत है मुझे तुमसे। तुम मेरी बेटी हो, मेरा अक्स हो। तुम जो मैं हूं वो तुम भी हो। नहीं,
तुम मेरी बेटी हो, तुम चाहती तो अपने बाप को कत्ल होने से बचा सकती थी, उसे कुछ बता सकती थी। मैं बहुत छोटी थी। नहीं, तुम समझदार थी। हकीकत तो ये है कि तुम भी इस कत्ल में शरीक। नहीं, चुप करो, चुप करो। क्यों? सच बहुत कड़वा लगा ना? तुम हमेशा खामोश क्यों रही? बोली क्यों नहीं? लिखो कि तुम भी अपने बाप की खातिर हो। जो सच है वो लिखो। ये मेरी कहानी है, मैं वही लिखूंगी जो होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? मेरे पापा को नहीं मरना चाहिए था। इस वक्त माजी भी मेरे हाथ में है और मुस्तकबिल भी। शाम, सबा का बंगला, सकीना फोन उठाती है। हेलो पुलिस स्टेशन, मेरी मामा ने मेरे पापा को जहर दे दिया है और उन्होंने मेरे सामने चाय में बहुत सारी टैबलेट्स डाली, अब वो चाय वो पापा को देने गई। कभी मुझे भी समझने की कोशिश करना। How do you feel? Much better. तुम प्ले के एंड से मुतमईन हो? क्योंकि अब मैं भी वही करने जा रही हूँ जो सकीना ने किया था। क्या? हाँ, मैं अम्मी की रिपोर्ट करने जा रही हूँ पुलिस में। मैं उन्हें बताऊंगी कि पापा ने खुदकुशी नहीं की थी, उन्हें कत्ल किया गया था।